अस्सलामु अलैकुम। अगर आपकी सिलाई मशीन धागा नहीं उठा रही है तो उसे कैसे ठीक करना चाहिए? स्टेप नंबर 1, सुई वाले गेज की ऊंचाई चेक करनी चाहिए। अगर ऊंचाई थोड़ी सी ज्यादा हो तो धागा नहीं उठेगा। सुई को शटल के गेज पास से गुजरना चाहिए और थोड़ी सी सुई दिखनी चाहिए। अगर सुई ज्यादा नीचे होगी तो टूटेगी और ताजा धागा भी तोड़ेगी। और सुइयां तारों की जायज बात पे डटना सीखो। आप जब डट जाते हैं ना तो फिर अल्लाह मदद करता है। फिर अल्लाह ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका